और अभी तक रेडी नहीं हुआ। तो फाइनली टाइम आ चुका है कार चलाने का, तो कार को रखते हैं यहाँ पे मस्त। देखते हैं कौन सी जीतती है। साहिल वर्सेस मैं। देखते हैं कौन सी जीतती है, साहिल या पीयूष, येलो या ब्लू। दोनों के पास अपने अपने रिमोट हैं। चलो 3 2 1 गो। ओ भाई, ओ अरे ओ जीत गया। ग्रीन वाला जीता, ग्रीन वाला। मैं जीता, येलो मेरी है। अभी येलो तो मेरी थी। मेरी है येलो। अभी येलो तो मेरी थी। मैं जीता, मैं जीता, मैं जीत गया। जीत गया भाई, ये तो मस्त है यार। येलो तो मेरी थी। मेरी थी भाई। ये देख मेरी तो चल रही है येलो। अब दोबारा रखो भाई तो मस्त है, बहुत स्पीड में जा रही है।